इतिहास गवाह है, आज तक नमक में कभी कीड़े नहीं पड़े और मीठी चीजों में अक्सर कीड़े पड़ जाते हैं। दारू बेचने वाले को कहीं नहीं जाना पड़ता, लेकिन दूध बेचने वाले को गली गली घूमना पड़ता है। दूध वाले को तो हर कोई पूछता है कि इसमें पानी तो नहीं मिलाया, लेकिन दारू में लोग अपने हाथों से पानी मिलाते हैं। एक बहुत सुंदर वाक्य है, इंसान की समझ बस इतनी सी होती है कि तुम किसी को जानवर कहो तो वो गुस्से से आग बबूला हो जाता है, वहीं तुम किसी को शेर कहो तो वो बहुत खुश हो जाता है। इंसान तारीफ सुनकर इतना खुश हो जाता है कि वो अपनी असलियत ही भूल जाता है। आखिर शेर भी तो एक जानवर ही होता है।